دکتر حدود جوانی. السلام علیکم ناظرین، پی ٹی سی نیوز کے ساتھ میں ہوں بدنام منی اور میں ہوں قادری. سننے ڈن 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 سب جان بوائز کے ٹائٹ ڈولے پڑ گئے نرم، جوانی کا کیڑا مارنے کے لیے حکومت ہوئی سرگرم. تتے پن کو کرنا ہوگا چل، کیونکہ پاس ہو گیا ہے حدود جوانی بل. حدود جوانی بل کے خلاف نوجوان ہوئے تتے اور ہم آواز. دودھ مانگو گے کھیر دیں گے، جوانی مانگو گے چیڑ دیں گے کے نعرے کہتے ہیں کہ یہ بل واپس لو ورنہ سیٹتے ہو جاؤ، آن لگا جے دھرنا. حدود جوانی بل کے تحت تمام پبلک پلیسز پر چڈی پہن کر گھومنے پر پابندی. نوجوانوں کا سخت رد عمل. پنجاب اسمبلی کے باہر 2000 پہنے ہوئے کچھے نظر آتش. متحدہ لونڈا موومنٹ کا کل سے ملک بھر میں کچھا جام ہڑتال کا اعلان. اب خواتین بھی ہو جائیں تیار، دے دی گئی پاؤٹ فیس سیلفیاں ممبئی ٹچا پن قرار. سیلفیوں پر پابندی کے خلاف وومن چل ٹرسٹ کا وداؤٹ میک اپ سیلفیاں پوسٹ کر کے انوکھا احتجاج. بیویوں کی وداؤٹ میک اپ سیلفیاں دیکھ کر شوہروں کی نکل گئیں چیخیں. کئی بچے اپنی ماں کو آیا باجی کہنے لگے. حدود جوانی بل کے خلاف سوشل میڈیا پر بھی نوجوانوں کا شدید احتجاج. اداکار حمزہ علی عباسی نے 4.25 لاکھ کا سٹیٹس اپلوڈ کر کے دنیا کی سب سے بڑی کچھ مارنے کا عالمی ریکارڈ بھی قائم کر دیا. اور ناظرین، نوجوانوں کا انٹرنیٹ پر غیر اخلاقی مواد دیکھنے پر پکڑے جانے پر حکومت کی جانب سے ایس ایم ایس کے ذریعے پہلی اٹیمپٹ پر کی جائے گی وارننگ، اور دوسری اٹیمپٹ پر جائے گی حکومت کی جانب سے امی کو ای میل، اور اگر اور تیسری اٹیمپٹ پہ پھڑے گئے تو ابو کو سیدھی جیل. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا کہ اس بل کی وجہ سے صرف نوجوان ہی نہیں بلکہ ان کے جو ابو ہیں وہ بھی مشکلات کا شکار ہو رہے ہیں. اور اس وقت ہم آپ کو لیے چلتے ہیں کہ مال روڈ پر، جہاں پر ایک دھرنا جاری ہے اور ہمارا نمائندہ مجبور ملنگی اس وقت وہاں پہ موجود ہیں. جی ملنگی، کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی منی اور ٹن ٹنا ٹن، میں اس وقت چیرنگ کراس پہ موجود ہوں اور یہاں پہ بہت زیادہ ٹھنڈ ہے، لیکن میں نے 3 گرم انڈے کھا لیے اور مجھے بہت بہت مزہ آیا ہے. اور یہاں پر دیکھیں اے ٹی اے یعنی کہ انجمن تحفظ ابو نے دھرنا دیا ہوا ہے، اور آپ یہاں پہ ہر قسم کے جو ہے وہ ابو آئے ہوئے ہیں، اور میرے پیچھے جو ہے وہ یہودی ٹائپ ابو جو ہے وہ نعرہ لگا رہے ہیں لٹ گئے کھڑے گئے ابو کھڑے گئے لٹ گئے کھڑے گئے ابو کھڑے گئے ابو کے نام پر بلیک میلنگ بند کرو ابو کے نام پر بلیک میلنگ بند کرو ہائے ہائے ابو جی ہائے ہائے ابو جی ہائے ہائے ابو جی زور سے بولو ابو جی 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 منی اس وقت میرے ساتھ انجمن تحفظ ابو ان کے چیئرمین جناب ابو داؤد موجود ہیں. تو جی ابو، آپ اس دھرنے کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ میرے خیال سے ابو کی تاریخ میں سیاہ ترین دن ہے. مطلب مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کیا ہو رہا ہے، نوجوان سارے باہر ہیں اور ابو ان کے اندر ہیں، مطلب یہ کوئی طریقہ ہے؟ اور یہ حکومت نے جو سٹیپ اٹھائے ہیں بہت ہی سخت ہے، بٹ یہ خالی حکومت کی غلطی نہیں ہے، ان میں نوجوانوں کی غلطی بھی ہے. ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ. یو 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 کی یو کون یو تو یو تیرے خاندان یو یہ آپ کا یو ہے؟ ہاں یہ میرا یو ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ دیکھیں، آج یہ دن آ گیا کہ ابو کو اپنے بچوں کی وجہ سے جیل جانا پڑا. ان سے پوچھیں ان کو ایسی کون سی گرمی چڑھ گئی ہے کہ چھوٹی چڈیوں کے بغیر گھوم نہیں سکتے. بتائیں ڈیڈ، شارٹس جو نیز سے نیچے ہوں دے آر سو 2000 لیٹ، آئی مین شارٹس اب نیز سے اوپر چلتے ہیں دے آر ان. شی از رائٹ ڈیڈ. تیرے میں گھوٹے پاندھ رہے ہیں، میں دس رہے ہیں تب تک تو چلے اٹھے چل دیا. اچھا مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ ایسی کیا چیز انٹرنیٹ پہ دیکھتے ہیں جس کی وجہ سے حکومت نے انٹرنیٹ پہ پابندی لگا دی ہے؟ دیکھیں جی، ہمارے زمانے میں کچھ تمیز ہوتی تھی، کچھ لحاظ ہوتا تھا، کچھ شرافت ہوتی تھی. جس قسم کی فحاش چیزیں یہ لوگ ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں. ڈاؤن لوڈ لوزر، ڈاؤن لوڈ کوئی نہیں کرتا ڈیڈ، سٹریم کرتے ہیں، سب سٹریم کرتے ہیں. اور 4G کا دور ہے، سپیڈ بہت آتی ہے. تینوں نا میں ایتھے ڈاؤن پا کے نا ایکو جی چنڈا لوڈ کر لیا نا، تیری ساری سٹریم سکرین نکل جانی ہے. دے آر رائٹ. میں آپ کو بتاؤں یہ جو ہو رہا ہے یہ قیامت کی نشانی ہے، قیامت کی نشانی ہے.
वो चीजें जो हमारे जमाने में गालियां समझी जाती थी, आज उसी पर ये लोग आपस में एक दूसरे को ओ क्यूट कर रहे होते हैं। ये कौन सी ऐसी चीज है? आपने देखा है वो जो फोटोएं लगती है जिसमें इन्होंने कुत्ते वर्गी शक्ल बनाई होती है और चाट रहे होते हैं? डैड दैट स्नैपचैट डॉग फेस फिल्टर, समबडी प्लीज गेट मी आउट ऑफ हियर यार। कुत्तापन ये जिथे जाता मेरी कुत्ते वाली कराते मैं छटा भी नहीं, मैं दस रहा। इस वक्त जो सूरत हाल है वो बहुत ज्यादा बिगड़ चुकी है। यहाँ पर एक अब्बू जो है वो पुलिस की हिरासत से फरार होकर आए हैं और उनका कहना यह है कि उन पे जिस्मानी रिमांड किया गया है, उनकी वखी में चूंडियाँ वटी गई हैं और उनके नाक के बाल जो है वो खींचे गए हैं और इसी गुस्से में वो अपने बेटे को पीट रहे हैं। ये देखें, मेरे पीछे पीछे क्या तीन वाली क्या बात सीधी सीधी है, अनुष्का मेरी दीदी है क्या? नहीं है दीदी। मेरे पीछे नारा लगा जैकलीन फर्नांडस मुर्दाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। बोल मेरे पीछे, बोलेगा क्यों नहीं बोलेगा? माधुरी दीक्षित डैन है, दीपिका मेरी बहन है। नहीं मुन्नी, लगता है मुझे अब्बू ने पकड़ लिया। हेलो हेलो हेलो, मजबूर जी नाज़रीन हमारे रिपोर्टर्स से हमारा रब्ता मुनकता हो गया है। खैर, खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। हम आपको बताते चलें कि आज नेशनल असेंबली पर भी इस बिल पर काफ़ी बहस होती रही। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के ख्वाजा आसिफ ने बिल का दिफा करते हुए कहा कि हदूद जवानी बिल जो है वो मेरे कायद मियां मोहम्मद मुझे क्यों निकाला, उन्होंने हम सब नूनिस की मुशावरत से जो है वो पेश किया है और इसमें हर बंदे ने जो है बढ़ चढ़ कर इनपुट दी है, यानी कि सदर ममनून हुसैन ने भी अपनी इसमें इनपुट दी है। अगर आप इस बिल का क्लॉज नंबर जो है 49B पढ़े तो इसमें बड़े वाज़ेह अल्फाज़ में लिखा हुआ है, ये सदर ममनून हुसैन सदर जो है ममनून हुसैन साहब की उनकी इनपुट पे ये शामिल किया गया है और इन्होंने जो धरना दिया हुआ है नौजवानों ने, मैं पूछता हूँ आप लोगों से कि नौजवानों आप लोगों को जो है वो क्यों ना रोके हुकूमत है? क्या मतलब है, यानी कि एक बंदा जिसकी रीछ नुमा टांगे हो और वो कच्छे पहन के मार्केट में घूमे तो हुकूमत इस खुला खुला दहशत गर्दी को क्यों ना रोके, मुझे बताए। यानी अंदाजा लगाए, आज सुबह हमारे मोहल्ले में जो है वो ऐलान हो रहा था, हजरात आज नमाज फजर के बाद 6:30 बजे हमारा मॉडल कलोनी के लड़कों के साथ फटा। तमाम नौजवानों से गुजारिश है अपनी हॉकियां और डंडे लेके जोड़े पुल पहुंचे। मैंने कहा यार इन नौजवानों को बंदा क्यों ना फंडे, और ये जो ख्वातीन जो है इतनी पाउट फेस सेल्फियां, मुझे तो डर लगता है कि हमारी आने वाले नस्लों की शक्लें यूं होनी है इतनी सेल्फियां। मैं हुकूमत से कहना चाहता हूँ जो है कि आप काइंडली मैन बच्चों से कह दो अपने घरों को जाएं, नहीं तो हुकूमत को कोई गलत स्टेप ना उठाना पड़ेगा। दीना नवीन पीटीआई के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने भी एक जलसे से खिताब करते हुए हुकूमत को बहुत ही पैड़ी तनकीद का निशाना बनाया। तो अब ये वक्त भी आ गया, ये वक्त भी आ गया कि अब हुकूमत को चंचल जवानी तंग करने लगी। उजलाओ सुना है हुकूमत ने हदूदे जवानी बिल पास किया है, क्या ये सच है? अरे जाओ मैं नहीं मानता। क्या ये वाकई सच है? ना कर यार। यानी हुकूमत कहीं हमारे साथ मजाक तो नहीं कर रही, कहीं हुकूमत हमारे चीजें तो नहीं ले रही। मैं पूछता हूँ हुकूमत से, इन नौजवानों के पास रोजगार के मौके नहीं, आगे बढ़ने के मौके नहीं, और अब हुकूमत कह रही है कि जवानी भी हमें दे दो, तो नौजवान क्या
छनकना बजाए, छनकना बजाए, नहीं तो फिर क्यों ना कोई अच्छी सी मुहूर्त देखकर फौत हो जाए क्या? नौजवानों अगर तुम्हें अपनी जवानी वापस चाहिए तो फिर मेरे साथ साथ बोलो लेके रहेंगे जवानी, लेके रहेंगे जवानी, हाय हाय जवानी, जोर से बोलो जवानी, जरा धीरे बोलो जवानी, ललकार के बोलो जवानी, ललकार के बोलो जवानी, जान जिंदाबाद जवानी। जी नाज़रीन, इसके साथ ही आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करते चलें कि पूरे मुल्क में इस वक्त धरना जारी है, मोटरवे बंद कर दी गई है और पूरे मुल्क में ट्रैफिक का निज़ाम दरबरहम है। चलिए आपको ले चलते हैं ठोकर न्याज बेग, जहां APPA ऑल पाकिस्तान पूंड एसोसिएशन और तहरीक लफंट्रिया का धरना जारी है। हमारे रिपोर्टर जैद हुसैन ठरकी वहाँ पर मौजूद हैं, आइए उनसे बात करते हैं। जी ठरकी जी मुन्नी, आप देख सकती हैं कि मैं यहाँ पर ठोकर न्याज बेग पर मौजूद हूँ और APPA ऑल पाकिस्तान पूंड एसोसिएशन का धरना जारी है और मेरे साथ उनके लीडर मुसलसल हुसैन ताड़ू भी मौजूद हैं। जी ताड़ू, हमारे साथ सख्त जुल्म किया गया है, हमारे ऊपर लाठी चार्ज की गई है, हेलीकॉप्टर से थूके फेंकी गई हैं और चलती गाड़ी से हाथ निकालकर लालच भेजी जाती है और जिन नौजवानों के गिरेबान के बटन खोले होते हैं उनकी छाती के बालों पर तेजाब फेंकने की कोशिश की गई है। हमें बताया जाए, हमें बताया जाए हमारा कसूर क्या है। जी नाजरीन, आप देख सकते हैं कि काफी कशीदा सूरत हाल है और अभी इस वक्त हमारे साथ APPA की आपा मौजूद हैं, काफी मायूस लग रही हैं, इनसे बात करते हैं। तो आप यहाँ पर कैसे आए? भाते दुन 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 दुन। जी आप लोग यहाँ पर सुबह से भूखे हैं और खाने पीने का भी कोई इंतजाम नहीं है, प्यासे हैं, पानी भी नहीं है, तो कैसे गुजारा करें आप लोग? पानी नहीं है तो तावा सिदलत पीती हूँ, मुगलैल पीती हूँ, बॉडी लोशन पीती हूँ, कमोग पीती हूँ। अरे हुकूमत की तरह नौजवानों का खून तो नहीं पीती ना? दुन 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 दुन। दुरुस्त दुरुस्त। जी मुन्नी, मैं इस वक्त मुझे इस वक्त अपने सामने आम का ट्रक नजर आ रहा है। अरे अरे ये क्या, यहाँ पर तो यकदम आमिर लियाकत तस्वीर आ रही है। मेरे नौजवानों, क्या तुमने कभी किसी से प्यार किया? किया। क्या तुमने कभी किसी को दिल दिया? दिया। सुभान अल्लाह, मैंने भी दिया। मेरे मेरे नौजवानों, आज मुझे शदीद दुख है, मुझे बहुत दुख है कि हुकूमत ने आप पर जो पाबंदियां लगाई हैं, ये जो बिल पास किया है, और मैं क्या कर सकता हूं, मैं तो बल्कि टीवी पर भी अब बैन हो गया हूं और मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं आप लोगों के लिए क्या करूं। तो मेरे लिए एक ही बस बची है चीज कि मैं आपके लिए दुआ करूं, दुआ। तो आइए मिलकर दुआ करते हैं, दुआ के लिए हाथ उठाओ कि या अल्लाह इन बच्चों पर रहम कर। आमीन, तुम्हारे बाप ने बोला, इन बच्चों पर रहम कर, ये बहुत नेक है, या अल्लाह ये बहुत नेक है। हाँ, रोजों की हालत में कुलियां करते हुए एक दो कुलियां चढ़ा जाते हैं, इनको माफ कर दे, इन पर रहम कर, या अल्लाह इन बच्चों, ये बच्चे बहुत मेहनती हैं, बहुत मेहनती हैं, वेला नहीं बैठा जाता इनसे, कुछ करने को ना हो तो नाक में उंगली डाल लेते हैं, इन पर रहम कर, या अल्लाह इन्होंने सब गंदे कामों से तौबा कर ली, ये इन्होंने फैसला कर लिया कि आज के बाद हर लड़की को देखकर आपे से बाहर होने की बजाय उसे आप ही की नजर से देखेंगे, या अल्लाह इन पर रहम कर, इन पर रहम कर। आमीन। जी नाज़रीन, आपको बताते चलें कि इस वक्त मैं हेलो जी नाज़रीन, इस वक्त आपको बताते चले कि इस मौजू पर मज़ीद बहस करने के लिए हमें लाइव वीडियो कॉल पर ज्वाइन किया है पाकिस्तान के साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने। जी मुशर्रफ साहब, आपका क्या कहना है इस बारे में? ये बिल्कुल गलत है और हुकूमत ने एवं शॉपर ही डबल किया है और तो कुछ नहीं। और मैं कहता हूँ कि काश काश मेरे पास कोई पैमाना होता
जिस पे नाप के मैं आपको बताता कि इन्होंने कितनी बड़ी चवल मारी है। मैं आपको काश बता सकता, वी हैव टू अंडरस्टैंड कि जवानी एक माइंडसेट का नाम है और इसको आपने तरीके से टैकल करना है। इस जवानी को हर कोई एक्सप्रेस अपने अंदाज से करता है। कोई नौजवान बाथरूम में नहाते हुए वाहियात गाने गाता है, जैसे जरा जरा टच मी टच मी, जरा जरा तो कोई नौजवान छोटी छोटी बातों पे घूम करके एक्सप्रेस करता, किसी को बहुत जोश आ जाए तो इस तरह एक्सप्रेस करता। बल्कि मैंने भी अपनी जवानी में कई हरकतें की हुई है। मुझे याद है कभी छतों पे चले जाना, लड़की को देख के गाने गाना, भोली सी सूरत आंखों में मस्ती, दूर गड़ी शर्माए हो हाय, एक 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 रात में पूरा खवातीन डाइजेस्ट पढ़ जाना, सिर्फ इस लालच में कि आगे जरूर कोई गलत भाग ही थी। मुझे याद है जब कभी हमारे घर पे कोई शादी का माहौल होना तो डेढ़ों लड़कियां हमारे घर आती थी और फिर अचानक रात को अबू कहते थे जाओ बेटा इनको घर छोड़ कर आओ। उस टाइम जो खुशी होती थी वो अंदर से आती थी, ओ यस। तो वो मैं बिल्कुल इसको बड़ा चैरिश करता था। तो इन नौजवानों को नहीं रोकना चाहिए और मैं हुकूमत से कहता हूँ कि बिल वापस ले वरना मजीद केओस बढ़ेगी और कुछ नहीं होगा। थैंक यू। जी नाज़रीन, आपको बताते चलें ताज़ा तरीन सूरत हाल की हुकूमत जो है नौजवानों के साथ मुज़ाकरात करने पे मान लिया, यस, और उन्होंने मुज़ाकरात के लिए नामजद किया है तारिक अजीज साहब को। तो आइए आपको लेकर चलते हैं कज़ाफ़ी स्टेडियम जहाँ इस वक्त मुज़ाकरात चल रहे हैं। जी मेरे नौजवानों, आप देखते आंखों सुनते कानों को तारिक अजीज का सलाम पहुंचे। मेरे नौजवानों, आप लोगों ने इस ठंड के मौसम में धरना दिया हुआ है, इसलिए हमारे साथ तावुन किया है चाय बनाने वालों ने। जी हाँ, चाय बनाने वाले अपना पैगाम देते हैं कि टपाल टी, दोस्त टी और खूबसूरती के बाद अब पेशे खिदमत है लान टी। जी हाँ, लांती बनाने वाले अपना पैगाम देते हैं कि लांती बनाती है ऐसी स्ट्रांग चाय कि जिसके हर सिप पे आप कहें लानत है भाई। मेरे नौजवानों, मेरी खुशकिस्मती कि हुकूमत ने मुझे चुना है आज आपसे मुज़ाकरात के लिए। मैंने उनको बहुत समझाया है कि जी नौजवान है छोड़ दीजिए, आखिर गलतियों से ही इंसान सीखता है। मिसाल के तौर पर जल्दबाजी कितनी बुरी चीज़ है ये तब पता चलता है जब आते हुए दो सिगरेट लेता आई का मैसेज अबू बकर की बजाय अबू को सेंड हो जाए। तो उस टाइम पता चलता है ये जल्दबाजी कितनी गलत है। फिर सुस्ती कितनी बुरी चीज़ है ये तब पता चलता है जब मेहमानों के सामने पड़ी प्लेट में रखे हुए आखिरी शामी कबाब पर आपकी नज़र हो और दो सेकंड के फ़र्क से वो कोई और ले जाए, तब आपको पता चलता है कि यार सुस्ती कितनी बुरी चीज़ है। यानी मैं तो सोचता ही रह गया और अगला साला पूरा शामी ले गया। तो मैंने उनको समझाया है और वो बहुत समझे हैं, ठीक है। और अब मेरे साथ हुकूमत का नुमाइंदा कॉल पर मौजूद है और वो पूछ रहा है कि आपके क्या क्या मुतालबात हैं, हम कोशिश करेंगे आपको। जी, वुमन रेसलिंग देखने पर पाबंदी हटाई जाए। जी, वुमन रेसलिंग देखने पर पाबंदी हटाई जाए, अच्छा ठीक है। वो कह रहे हैं ऐसा नहीं हो सकता, वुमन रेसलिंग का ज्यादा शौक है तो अपने खानदान की फुफियां लड़वा दो। याओ, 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 जो शॉर्ट्स ऊपर है, हाँ, से ऊपर है वो अलाउ करें। जी कच्चे बाल किए जाएं। जी अच्छा, गुड हो गया, गुड हो गया। वो कह रही है यहाँ तक पहन लो, नहीं आई हुई, ठीक है। जी अगला, अगला जी तारक भाण, एक तो साढ़े अबू वापस आए, ठीक है, और वापस आने के 500 रुपये भी वो दे। अच्छा जी, अबू बमा 500 रुपये नकद वापस किए जाए। जी वो कह रहे हैं 500 बहुत ज्यादा है, 200 कर लो। और 250 का एक अबू तो पीछे पैदा यार। कह रहे जी 200 रुपए का अबू वारे नहीं खाता। नहीं मेरी माने ना यार, ना आपकी ना इनकी, 350 में डन करे। यार देने वाली बात करे, क्या जिद कर ली है आपने, जबरदस्त।
मुबारक हो। मान के गया तुम तब्बू वापस करने पे 350 रुपए में। जी जवानी जवानी जिंदाबाद पाकिस्तान।